इस मदरबोर्ड के साथ आया था और ये ग्राफिक कार्ड का डीवीडी है। इसका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के लिए इसमें एक सेटअप होता है जो कि हमको पूरा इंस्टॉलेशन के बाद हमें सिस्टम में इसको इंस्टॉल करना होता है। कनेक्शन कर रहे हैं वीजे केबल के। अगर आपके पास एलईडी अवेलेबल है तो आप इस ग्राफिक कार्ड की मदद से एचडीएमआई केबल भी कनेक्ट कर सकते हैं। मेरे पास एलसीडी है तो वीजीए कनेक्टर इसमें दिया हुआ है। एक इसमें एचडीएमआई पोर्ट भी है जिससे आप एलईडी पर भी कंप्यूटर चला सकते हैं अपना। तो फाइनली ये कनेक्शन हमने कंप्लीट कर लिए हैं। बारी अब माउस और कीबोर्ड को कनेक्ट करने की आती है। वीडियो पे आप बने रहिए। मेरा यूएसबी केबल वाला माउस है। माउस को मैंने कनेक्ट कर दिया है इसमें। इसी तरह कीबोर्ड को भी कनेक्ट कर लेंगे। फाइनली गाइस कीबोर्ड कनेक्ट कर लिया है हमने। तो फ्रेंड्स अब बारी आती है पावर सप्लाई यूनिट की। पावर सप्लाई यूनिट में हम पावर कोड कनेक्ट करेंगे। जंपर वायर को टच करके देखो सिस्टम फाइनली रन कर गया है। अब इसकी फाइनल टेस्टिंग डिस्प्ले आ रही है या नहीं ये हम आपको दिखाएंगे। वीडियो पर बने रहिए। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और दोस्तों के साथ शेयर करना। हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। फाइनली दोस्तों बहुत खुशी हो रही है। सिस्टम को पूरा एक एक पार्ट असेंबल्ड किया है इसका और फाइनली टेस्टिंग में बढ़िया रिजल्ट सामने आया। डिस्प्ले आ गई है। सिस्टम रन कर गया है। बहुत ही स्मूथली रन कर रहा है। कोई फॉल्ट फेस नहीं किया है। बहुत ही अच्छी तरीके से एक एक पार्ट मेंशन किया है। और देखिए गाइस फाइनली डिस्प्ले आ गई है और विंडो में हम पासवर्ड डाल के और सिस्टम को अनलॉक करेंगे और आपको दिखाएंगे। वीडियो पर बने रहिए आप।
कैबिनेट में सिस्टम को बिठाएंगे। आप वीडियो पर बने रहिए। दोस्तों माफ़ी चाहूँगा, वीडियो ज़्यादा लंबा हो गया है, लेकिन पूरा मैंने इसमें आपको विस्तार से समझाया है एक एक पार्ट के बारे में।
आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बराबर में बेल का आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए। ऐसे ही लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो रोज देखने के लिए।